डाबर हनीटस कफ सिरप जो है उसके मेन इंग्रेडिएंट्स जो है वो है तुलसी, बनफशा, हनी, शुंठी मतलब सौंठ, वासा, तालिसपत्र, पुदीना, मुलेठी। कफ जो जमा हुआ है उसको पिघलाकर बाहर निकलने का काम मुलेठी करता है। इसका सर्वप्रथम वर्णन हमें अथर्ववेद में मिलता है। शुंठी मतलब सौंठ होता है। दुनिया की सारी बीमारियों में शुंठी बहुत अच्छा काम करती है। हनी जो है वो योगवाही है, मतलब हनी के साथ जो भी चीजें मिक्स करके दी जाए तो हर एक चीज को वो बॉडी के हर एक सेल में पहुंचाने का काम करेगा। तुलसी जो है वो